हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अगर आपने अभी तक अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब करें। तो गाइस, आज हम आपको बता रहे हैं कि हम आपको आज ऐसी बात बताएंगे कि आप बिल्कुल हैरान हो जाएंगे। तो गाइस, ये आपको पता ही होगा कि ये जो गली गली में साइकिल और मोटरसाइकिलों पर ये जो चूज़े लेकर चलते हैं, हमने इनमें से कुछ चूज़े लिए थे। वो आप चूज़े देख सकते हैं कि कितने ही बड़े हो गए हैं, काफ़ी बड़े हो गए हैं ये चूज़े। ये जिन्स जो है फार्मी जिन्स है। ये आप देख रहे हैं कितनी खूबसूरत जिन्स है। ये बिल्कुल छोटे चूज़े थे, इनको रंगीन रंगीन कलर किया हुआ कलर था इसको। अब जो है ये सफ़ेद हो गए हैं। ये आप देखें, ये दुनिया के वाहिद तरीन मुर्गे हैं जो ज़बरदस्त बहुत ही खूबसूरत है। आप ये देख सकते हैं। तो गाइस, अगर आपने अभी तक अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें। गाइस, ये आप देखिए मुर्गा कितना ही खूबसूरत मुर्गा है। इसके पाँव जो है, इनके पाँव में जो इनके जो बाल है वो इनके पाँव तक भी है। जैसे हम कबूतरों में आप देख सकते हैं कि लकी कबूतर जो है, लकी कबूतरों के पाँव में भी बाल आते हैं। तो गाइस, ये मुर्गे अभी छोटे हैं, इनमें से कुछ बड़े हैं, उनके बाल आ गए हैं, और कुछ जो छोटे मुर्गे हैं उनके बाल अभी तक नहीं आए। तो गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। भाई का चैनल सब्सक्राइब करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स करें, और हम आपको अच्छी अच्छी जिनसे दिखाएंगे।